Hey guys, welcome back to my channel that is Underface Vlogs. Well, मुझे बाइक राइडिंग बहुत पसंद है और अगर बाइक में कुछ प्रॉब्लम आ जाए वो पसंद नहीं। क्या हुआ एग्जैक्टली मैं आपको बताता हूँ। मैं लास्ट टाइम जब भी मैं बाइक राइड पे गया था पेलहर डैम में, आपने वो वीडियो देखा है? पेलहर डैम में मैंने जाके ब्लॉग बनाया था। अगर नहीं देखा तो ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो पोस्ट कर दूंगा, वहां से जाके देख सकते हैं तो एग्जैक्टली क्या जगह है। सो वहां पे कुछ ऐसे रास्ते थे जहां से मैं बाइक ड्राइव कर रहा था, जिस वजह से उसमें काफी इश्यूज आ गए थे। बॉल बेयरिंग्स में इशू आ गए थे। बॉल बेयरिंग्स कॉन्सेप्ट जो होता है, मीन्स बाइक के जो हैंडल्स होते हैं वो जिससे जॉइंट रहता है, बाइक से जो हैंडल जॉइंट होता है उस जॉइंट में बॉल बेयरिंग्स होते हैं। वो बॉल बेयरिंग्स मेरे इसमें से काफी स्मैश हो गए थे, जिस वजह से हैंडल थोड़ा लॉक हो रहा था, थोड़ा ऐसा ये हो रहा था। मीन्स कंफर्ट एकदम स्मूथ राइट लेफ्ट टर्न नहीं ले रहा था। तो मैं बाइक वहीं पे लेके गया जहाँ पे मैं एज यूजुअल लेके जाता हूँ, अनवर मोटर्स में। वहाँ पे काफी अच्छी बाइक वो रिपेयर करता है, सिर्फ बुलेट की बाइक से रिपेयर होती है। और उसके रिलेटेड में काफी सारे वीडियोस भी अगर आपको देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ पे जाकर भी चेक करके देख सकते हैं वो कहाँ पे है और वहाँ पे मैंने उसके बारे में और क्या क्या वीडियोस बनाए हैं। सो बॉल बेयरिंग्स में कुछ प्रॉब्लम अगर आ जाए, आगे चल के भी अगर कुछ इशू आ जाए, वो स्मैश हो जाए बराबर से, हैंडल अगर राइट लेफ्ट नहीं किए तो एक्सीडेंट होने का चांस बहुत ज्यादा बन जाता है। क्योंकि अगर हैंडल ही अगर गड़बड़ कर रहा है तो यू कैन नॉट ड्राइव विदाउट दैट। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गो। अनवर मोटर्स, जहाँ पे सिर्फ रॉयल एनफील्ड के ही काम होता है। इसके ऊपर पहले भी काफी वीडियोस बना चुका हूँ मेरे YouTube चैनल में, जाके आप चेक कर सकते हैं। और हमारे इरशाद भाई आज ये काम करेंगे इस पे। ये जगह का चेंज करना है, यहाँ पे बॉल बेयरिंग का है कॉन्सेप्ट ना, कॉन्सेप्ट का चेक यहाँ पे पूरा, यहाँ से खोल के पूरा ये फिर चेक करेंगे, चेक करके फिर उसमें नया बिठाएंगे इस जगह। अभी इसके बाद क्या क्या खुलेगा, ये खुलेगा, फिर ये उसके बाद हेडलाइट, वो फिर हेडलाइट, ये इसके बाद ये हेडलाइट खोल के फिर इसका काम चालू रहेगा। शॉर्ट तो लिया है भाई, हाथ किसका है पहले देख। कातिया, ये मजदूर का हाथ है, ये अच्छे को खोल देता है भाई, लेकिन इरशाद का हाथ है। एक मिनट बुझा। तो ये चीज के ऊपर अभी काम करने वाले हैं। अभी ये पूरा निकालेगा, निकाल के इसके अंदर बॉल बेयरिंग सब फिट करेंगे। हाय चिंकी, के ओनर अनवर भाई, ये मेन है इसका, ये बेयरिंग है। अच्छा, ये और इसके नीचे हमारे साथ है देवाशीष पेलेल भी हमारे साथ है।
आपने अगर नहीं देखा रहेगा तो मेरे पहले की वीडियोस में हम दोनों बहुत वीडियोस बना चुके हैं। ये अच्छा, ये इसमें नया है, अभी ये इसमें फिट किया जाएगा। अच्छा, रियल तो ये है। अरे मेरे को उल्टा बता रहा तो ऐसे होगा ना। अच्छा, इसके साथ दिखा दिया पहले। तो ये बॉल बेयरिंग है, इसके सब फिट होने वाले हैं। बाहर निकाल दो ना उसके बाद। हाँ, पैकेट दिखा रहा हूँ ना, पैकेट के साथ ये फटा नया। ओके, तो जो जो चीज़ अभी रिप्लेस होगा ये सब रिप्लेस होने वाले हैं। इसके अंदर ये बॉल बेयरिंग भी बिठाएंगे। गेटिंग बोर हो जाएगा, 15-20 मिनट में हो जाएगा, टेंशन मत ले। पानी नहीं चाहिए, रख तू। कंफर्म किया जा रहा है कि ये एकदम लूज है कि नहीं, आई मीन एकदम फ्री हैंडेड है कि नहीं। अब फिर से लगाया जा रहा है चक्का। मस्ती चालू, इसका चालू मस्ती। लगा के हिस्सा चेक किया गया कि एकदम स्मूथ राइट लेफ्ट हो रहा है कि नहीं।
आफ्टर लॉन्ग टाइम 1.5 घंटा लगा मिनिमम। अब जाके इसका हैंडल पूरा भी क्लियर कट स्मूथ हो गया है। अभी चलाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होएगा। अभी फील हो रहा है, अभी एकदम स्मूथ हो रहा है, एकदम स्लोली घुमा, एकदम एंड में ले एकदम। हाँ अब स्लोली लेके जा। हाँ अभी एकदम स्मूथ हो गया इसमें। बस अभी जो इसमें से शाइन चली गई थी, इरशाद वापस लेके आ रहा है शाइन। नहीं इसको क्या बोलते हैं इसको इरशाद? चूना पाउडर है कुछ। किस रीजन से खराब होता है ये कॉन्सेप्ट जो है, ये किस रीजन से खराब होता है? मोमेंट होता है ना तो बॉल घस जाता है उसमें। बॉडी जो बॉल्स होते हैं ओके वो घिस जाता है। घस जाता है बॉल घस जाता है उसके अंदर का बॉडी जो जहाँ पे बॉल मोमेंट होता है। हाँ तो ये कितने टाइम बाद अगर हो तो चेंज कराना चाहिए? इससे अपने ये खड्डे में जाता है ना, खड्डे विड्डे में जाएगा तब जाके चेंज होता जाता है। ठीक है काफ़ी टाइम लगता है ना, जाम हो जाएगा फिर उसको चेंज करना रहेगा। ठीक है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया सब, शाइनिंग वाइनिंग कंप्लीट हो रहा है। बाइक तैयार रेडी। सो कैसा लगा आपको वो? आई होप इस वीडियो की वजह से आपको काफी सारे नॉलेज पता चला कि एक्चुअली कॉन्सर्ट में एक प्रॉब्लम आ गया तो क्या इशू होता है। मुझे लगा था कि पहले कॉन्सर्ट में कर रहा है तो ज्यादा दिक्कत वाली काम नहीं रहेगी, ज्यादा मेहनत, लेकिन बाद में पता चला कि उसमें कितना मेहनत लगता है। अगर आपकी कार और आपकी बाइक में अगर कुछ भी इशू रहा तो उसको नजरअंदाज मत कीजिएगा। उसको जैसे ही कुछ इशू रहा तो तुरंत दिखा दीजिए, क्योंकि आगे चल के वही चीज आपको प्रॉब्लम दे सकती है। इसलिए कहते हैं अगर कार एंड बाइक की अगर आप रखवाली करो तो वो आपकी रखवाली करेगा। एज ऑलवेज यहाँ तक अगर वीडियो देख ही लिए हैं आप लोग ने तो लाइक भी कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा यार। और एक बात, सब्सक्राइब बटन जो नीचे वीडियो के नीचे आपको दिखेगा रेड कलर का, उसको क्लिक करने के साथ साथ बाजू में एक बेल आइकन भी रहेगा, उसको भी जरा क्लिक कर दीजिएगा ताकि अगर मैं जब वीडियो डालूंगा तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। एज ऑफ नाउ साइनिंग ऑफ, बाय बाय।